हाई गाइस एंड वेल्कम टू सोनी स्वर्ल तो फ्रेंड दो मिनट में आप अपने गंदे पीले दातों को मोती जैसा कैसे चमका सकते हैं जैसे कि अपने स्किन की केर करते हैं अपने बॉड़ी के करते हैं दातों को भी हमें उतना ही चमकाना चाहिए ताकि हमारी करता है उसाथ ही साथ हमें confident बनाता है इस पार्ट ऑफ आवर ब्यूटी तो हम अपने दातों को कैसे हम चमका सकते हैं मोती की तरह सफेद कैसे कर सकते हैं जो कि बहुत ही इसी है क्यों कि मैं परस्नली ट्राइब करती हूं रेगुलर्ली आप इसे रेगुलर भी कर सकते हैं तो फ्रेंड ज़से स्टार्ट करते हैं कि स्रिफ 2 मिनट में आप अपने दातों को कैसे स्मौती की तरह चमका सकते हैं भूत ही ज़ादा सफेद कर सकते हैं तो लेस्ट स्टार्टिब तो फिंड सबसे पहले हमको चाहिए होगा हाफ टीजपून चार्कुल पाउडर हमारे दातों को सफेद करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है और हमारे दातों का पीलापन गंद की कालापन और पारिया जैसी विमार्यों को भी दूर करता है चार हैं तो यहां पर डालेंगे वन तीसफून कोलगेट और फिरंड हम डालेंगे बेकिंग सोडा हम को बहुत ही कम बेकिंग सोडा डालना है रिश्छंट पिंच एक चुट्की बरके डालना है तो फिलंड हम गंद कीवालाativa मार्यट द cientulty को दूर करता है छाहिता है पीला पन हटाता हैağıप चाहे तो इसło रायगोलरagit कर सकते हैं आप तूट पेस्ट में चार्पोल मिला उसके हैं वैसे आपने देखा होगा झाल झाल आपको आज की होम रेमेडी पसंद आई होगी चारकोल पाउडर मार्केट में भी मिल जाता है पर घर पे बनाना भी बहुत ही एजी होता है सो देड़सो का आजाता है सो ग्राम और आप इसको अपने टूट पेस्ट में मिला के भी लगा सकते हैं आपने देखा होगा बहुत सारे चारकोल फेस मास्क आते हैं चारकोल तूट पेस्ट आते हैं जो कि काफी एक्सप्रेंसिव होते हैं तो के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं अगर आपके दातों में कोई चीज फस जाती है खाना फस जाता है तो वह प्रॉपर क्लिनिंग की वज़ा से निकल नहीं पाता पर बेकिंग सोडा से यह आसानी से निकल जाता है आपको थोड़ा सा ही लेना है जस्ट आप पिंच आपको बेकिंग सोडा लेना है और अगर आप बेकिंग पाउडर ले रहे हैं तो आप हाफ तीजपून ही ले अगरापको सेंसिविर्टी की प्रॉब्लम है अप थंडा-गर्म खाते हैं तो अगरापको पराइगा अगरा आपको देखने के लिए आप प्रेस करिएगा बैल आइकन को ताकि आप वीडियो सबसे पहले देख पाएं तो मैं आप से मिलूंगे किसी नए होम रेमेडी नए डिया या नहीं किसी स्कीन केर के साथ तेलन बाबाइ और स्टे हल्दी स्टे व्यूतिफुल बाबाइ